Hallelujah. Thank you, Jesus. Bless your name, Lord. We glorify your name, Jesus of Nazareth. Glorify your name. We glorify your name, Lord Jesus. We glorify your name. Glorify your name. Hallelujah. Bless you, Jesus of Nazareth. Bless you, Jesus of Nazareth. Bless you, Jesus of Nazareth. Let's start praying. Dua karna shuru kare. आप जो ऑनलाइन होते जा रहे हैं, लेट्स स्टार्ट प्रेइंग. हालेलुया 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 हालेलुया. थैंक यू जीसस. थैंक यू किंग ऑफ ग्लोरी. हालेलुया. थैंक यू जीसस. थैंक यू जीसस. वी आर गोइंग टू प्रे फॉर थाईलैंड. वी आर गोइंग टू प्रे फॉर टर्की. वी आर गोइंग टू प्रे फॉर ईरान. एंड वी आर गोइंग टू प्रे फॉर इंडोनेशिया. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. बाजा गाता ला शकाता ला कराजा ला जगाता ना सकाता ला. तेरे लहू की जय, लहू की जय. लॉर्ड वी प्रे फॉर थाईलैंड. लॉर्ड वी प्रे फॉर ईरान. वी प्रे फॉर टर्की. फादर इन द नेम ऑफ जीसस वी प्रे फॉर इंडोनेशिया. फादर वी ब्रिंग दीज नेशंस बिफोर यू. वी ब्रिंग दीज नेशंस बिफोर यू. वी लिफ्ट अप दीज नेशंस. वी प्रे फॉर योर मर्सी. फादर वी प्रे फॉर योर ग्रेस. वी प्रे फॉर योर फेवर. फादर वी प्रे दैट योर एंगर will relent, Father. Hallelujah, hallelujah. That you will stop this demon claiming lives, Father. Hallelujah. That you will send your solace and your peace and your comfort to these people so that they get an opportunity to hear the gospel of your Son, the Lord Jesus Christ. Hallelujah. You love this world, Father. You created this world. You are the owner and possessor of this world. You made the earth. You made the heaven. You made everything that fills the universe. Every creature is made by you. You are the owner and possessor, Lord. So we pray for your grace and mercy and your kindness over these nations and even over the nation of India. Hallelujah. Prabhu, hum tera dhanyavaad karte hain, teri mahima karte hain, tere naam ki stuti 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 karte hain. Lord, we pray for your favor to be poured out. Lord, we pray for your kindness to be poured out upon these nations that we are in, that we are interceding for. Iran, Father, even though they are vicious enemy of your people, your blessed people of the covenant, we pray that many eyes will open up in Iran and many souls will be heaven bound because of the blood of Jesus. We pray for Turkey. Turkey is another terrible vicious enemy. That they desire to see evil fall upon Israel, but we still pray for Turkey. We pray for your blessing and favor. We pray that Turkey will be saved. Hallelujah. Thailand, your blessing will come, Father, that your spirit of holiness will move in Thailand, in Indonesia, Father, over the land of India. Your grace, your favor will be poured out. Lord, we lift up these nations before you in this critical hour, Father. We pray for the medical staff, doctor, nurses and paramedical teams that are helping people. We pray that you will energize them and strengthen them, Father. The defense, the military, the police, the other authorities, Father, that you will stretch forth your hand, Father, that there will be no shortage of food, that you will look upon the poor, Father, poor, those who have nothing to eat, Father God, that you will make ways for them to get food. Khudavand, tu apna haath badhayega, Prabhu, bhojan खोलेगा लोगों के लिए ताकि कोई भूखा ना रहे, यीशु मसीह. हालेलुया. इस ट्राइंग समय में लॉर्ड दैट योर स्पिरिट विल मूव, फादर, योर स्पिरिट विल मूव, फादर. लॉर्ड दैट यू विल रेज अप योर बॉडी टू योर चर्च टू शाइन एज लाइट. हालेलुया. तेरे लहू की जय, तेरे पवित्र लहू की जय. सब प्रार्थना करें आप सभी, टर्की के लिए, ईरान के लिए, थाईलैंड के लिए, इंडोनेशिया के लिए. यीशु मसीह के नाम में प्रार्थना करें इन देशों के लिए. परमेश्वर की कृपा, परमेश्वर का अनुग्रह इन देशों के ऊपर उतरे. परमेश्वर की शांति, परमेश्वर का अनुग्रह इन देशों के ऊपर उतरे. परमेश्वर का प्रकोप दूर हो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. परमेश्वर की भलाई, करुणा, दया इन राष्ट्रों के ऊपर प्रकट हो. हमारे देश के लिए प्रार्थना करें. हालेलुया हालेलुया. धन्यवाद. लॉर्ड वी थैंक यू. लॉर्ड वी ब्लेस योर नेम. लॉर्ड वी प्रे as we will meditate on your word. Father, it will not be a lecture from man. Father, it will be your word. Father, your truth. For only your truth can break the chains. For only your truth, that is the light,
can pierce the darkness. And only your truth, Father, in these deceptive, tumultuous times can navigate your people. अपनी सच्चाई के जीवित कलाम को भेजना प्रभु, जब प्रकाशित वाक्य के ऊपर हम मनन करते हैं, तेरे पवित्र आत्मा की सामर्थ्य उतरे प्रभु तेरे दास के ऊपर, और प्रभु तमाम तेरे जो लोग तेरे वचन को ग्रहण करें प्रभु, उनको सीखने वाला मन देना, बुद्धि देना प्रभु, सच्चा ज्ञान देना, पवित्र आत्मा की सामर्थ्य के कुछ छूना प्रभु, तेरा नाम महिमा पाए, यीशु मसीह के रेनू, यीशु मसीह के जलाली नाम में, हालेलुया, धन्यवाद यीशु मसीह, तेरा धन्यवाद हो, हालेलुया। आइए हम कंटिन्यू करेंगे। मैंने कल आपको बोला था कि निकोलाइयों की तलीम के ऊपर, द डॉक्ट्रिन ऑफ द निकोलाइटियंस, उसके ऊपर हम मनन करेंगे। आज शाम को हम द फॉल्स टीचिंग ऑफ द निकोलाइटियंस 6:00 उसके ऊपर हम मनन करेंगे। व्हाट वाज द टीचिंग ऑफ द निकोलाइटियंस, निकोलाइयों की झूठी शिक्षा क्या थी, उसके ऊपर मनन करेंगे। लेकिन आज मैं दूसरी कलीसिया, प्रकाशित वाक्य की दूसरी कलीसिया, और उसका नाम है स्मरणा की कलीसिया, हालेलुया। पहली कलीसिया एफेसस की, दूसरी स्मरणा की कलीसिया, उसके ऊपर हम मनन करेंगे। प्रकाशित वाक्य 2:8, यहाँ पे प्रभु यीशु मसीह, ये सब प्रभु यीशु मसीह के वचन हैं। प्रकाशित वाक्य में पहले 3 अध्यायों में यीशु मसीह के वचन हैं, और यीशु मसीह पृथ्वी पर बोल रहा है। उसके बाद यीशु मसीह स्वर्ग में दिखता है, पृथ्वी पर नहीं है, क्योंकि 3 अध्याय के बाद जो 4 अध्याय का पहला वचन है प्रकाशित वाक्य में, 3 अध्याय में कलीसियों का युग संपूर्ण हो जाता है, कलीसिया उठा ली जाती है 3 अध्याय के आखिरी वचन में, क्योंकि 4 अध्याय के पहले वचन में लिखा, आफ्टर दिस ए डोर वॉज ओपन इन हेवन, इसके बाद एक द्वार स्वर्ग में खुला, स्वर्ग में द्वार खुला यीशु मसीह की कलीसिया को रिसीव करने के लिए, हालेलुया। तो ये यीशु मसीह के वचन है। प्रकाशित वाक्य 2:8 लिखा है, टू द एंजल ऑफ द चर्च एट स्मरना राइट। यीशु मसीह चिट्ठी किसे लिखवा रहे हैं? यीशु मसीह चिट्ठी कलीसिया के एंजल को लिखवा रहे हैं। आई टोल्ड यू दैट ओवर एवरी चर्च देयर इज अ स्पिरिट, एंड जीसस इज मेकिंग जॉन हिज अपोस्टल राइट दीज एपिसल्स कैटेगोरिकली addressed to the angel, the spirit being that is ruling over a church or a guardian spirit over a church. Jesus is writing this epistle to the angel. In fact, each epistle is being addressed to the angel that is guarding one particular. क्या कहता है यीशु मसीह यहाँ पे, प्रभु क्या कहता है? These are the words of him who is the first and the last, who died and came to life again. Jesus made very powerful, emphatic statement in the very beginning of this epistle. These are the words of him who is the first and the last, who died, who went into the lower parts of the earth, who conquered Hades and death. मैंने आपको बताया था Thanatos and Hades and came again to life. प्रकाशित वाक्य में मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक संग्राम है जिसे अगर आप ओरिजिनल टेक्स्ट में जाएंगे ग्रीक में, आपको पता लगेगा यीशु मसीह क्यों कहता है मैं पहला और आखिरी हूं। आई एम द अल्फ एंड ताब, यीशु मसीह कहते हैं मैं वो जो मरा और मैं वो हूं जो पताल को जीत के जी उठा हूं। क्यों कहते हैं ऐसा यीशु मसीह, इसके विषय में हम आगे मनन करेंगे। व्हाई जीसस इज सेइंग व्हाट ही इज सेइंग, तो मैं आपको बताना चाहता हूं स्मरणा की जो चर्च है, स्मरणा, द वर्ड स्मरणा लिटरली मीन्स मर, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं मुर। वो जो मजूशी आए वो सोना, मुर और लोबान लेकर आए। ये जो कलीसिया है, इस कलीसिया का नाम है मर। मर इज ए रेजन दैट कम्स आउट ऑफ द बार्क ऑफ अ ट्री, इट्स कॉल्ड रेजिन कैम्फोरा ग्रीक भाषा में। एक वृक्ष में से निकलता है एक तरह का रस, और इसे सेंट बनाने में, परफ्यूम बनाने में, दवाइयां बनाने में इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन सबसे ज्यादा आपको मालूम इसे किसके लिए इस्तेमाल किया जाता था? स्मरणा और मर वॉज दैट रेजन विच वॉज यूज टू एम्बाम द डेड बॉडीज।
सो चर्च ऑफ स्मरणा सिग्निफाइज डेथ मार्टिरडम एंड सफरिंग. स्मरणा की कलीसिया दिखा रही अपने नाम में मृत्यु को और कष्टों को, कलेशों को और दुखों को. हालेलुया. स्मरणा की कलीसिया का नाम यह है. आपको मालूम स्मरणा की कलीसिया जो स्मरणा है एक पेनिनसुला है. अगर आप ज्योग्राफी देखेंगे एक खूबसूरत पेनिनसुला है और अगर आप हिस्ट्री में जाएंगे तो एक ओल्ड स्मरणा है, एक न्यू स्मरणा है. हिस्ट्री बताती है कि एलेक्जेंडर द ग्रेट के जर्नल ने इसे कॉन्कर किया और उसने पुराने स्मरणा के आगे एक नया स्मरणा बनाया. और हिस्ट्री बताती है एलेक्जेंडर द ग्रेट, द हिस्ट्री सेज ही केम टू स्मरणा, देन ही वॉन्टेड टू हैव सम क्वाइट टाइम, सो एलेक्जेंडर क्लाइम्ड अप द माउंटेन. एंड ऑन द माउंटेन इन द ओल्ड स्मरणा एलेक्जेंडर द ग्रेट एम्परर, he also came in India. He conquered almost the entire world. And there are legends that say that Alexander the Great was the offspring of the Nephilim. There are legends, even some Greek legends say that he was the son of Zeus, the one of the most powerful gods of the Greek pantheon. So history says as Alexander wanted to have some quiet time on the mountain top, he sat under a myrrh tree. Smarna naam ke vriksh ke niche Alexander baitha aur use neend. Alexander slept there, and as Alexander slept there, in his dream he met a goddess called Nemesis. Goddess Nemesis came and appeared to Alexander in his dream. Since Alexander had deep connection with occultism, witchcraft, with the underworld, with the Nephilim and the Gibberims. So this goddess, Nemesis, is a goddess of divine retribution, full of vengeance. बहुत गुस्से वाली goddess है और ये depict की जाती as a winged goddess carrying whip or dagger. And you know, you will be astonished. This goddess that appeared in Smyrna to Alexander the Great, according to the Greek pantheon, she is the sister of two gods, Thanatos and Hippos. Thanatos and Hippos. मैंने आपको बताया कि in the book of Revelation, chapter number 6, the fourth horse that is called Chloros in Greek, the fourth horse. It's named. All three other horses are not named. The fourth horse is named Chloros, from where you get the English word chloroform, which signifies a biological war that is looming on the horizon. And this particular horse has a rider, and his name is Thanatos. In Greek, Thanatos is the god of death. Mrityu ka khuda hai Thanatos, jo Prakashit Vakya 6 adhyay mein hai. And along with Thanatos, behind Thanatos, Hades is coming. Hades is another god. Death is a demon. Death is a huge, vicious demon that swallows everything up. And death himself dwells in Hades. And we find in the book of Revelation, Jesus Christ, the Son of the Most High God, will take death and will take Hades and will throw them into the lake of fire. Hallelujah. यीशु मसीह यहाँ पे लिखा है, ये जो देवी है जो अलेक्जेंडर के ख्वाब में आई, कहाँ पे आई? स्मरना में. जब स्मरना में अलेक्जेंडर सो गया, कौन से वृक्ष के नीचे? स्मरना ट्री के नीचे, जहाँ से इस कलीसिया का नाम आया. तो निमेसिस नाम की एक देवी, निमेसिस एक वर्ड है शत्रु के लिए, और निमेसिस एक वर्ब भी है हमारी इंग्लिश की भाषा में. तो निमेसिस अपीयर हुई. निमेसिस वेंजेंस लेने वाली लड़ाई की देवी है, और निमेसिस के भाई हैं थेनाटोस, मौत, और हिप्पोस. हिप्पोस कौन है? जो बंदे को सुला देता है मौत की नींद. और लेजेंड बताते हैं कि हिप्पोस अगर आता है तो बंदे को पैराडाइज लेके जाता है, और अगर थेनाटोस आता है तो बंदे को नरक में लेके जाता है. हालेलुया. तो स्मरणा की बड़ी जबरदस्त हिस्ट्री है. स्मरणा इज कनेक्टेड, यू नो, स्मरणा when in the early church, the early
apostles, disciples of Jesus, they understood the warfare. The early church came under the brunt of the fallen being. All those powers and principalities and authorities and dominions and spiritual wickedness in high places, they unleashed their lethal attack against the church. Because they put him on the cross, they thought they got rid of him, but he rose again. And now the disciples are proclaiming that he is the King of glory. He is the Lord of lords and he is the King of kings. And he's come to reclaim the creation of God that they have stolen. So, स्मरणा ये पहली कलीसियाएं जानती हैं इस बात को, इन सारी बात को समझती हैं। स्मरणा की चर्च, स्मरणा की जो चर्च है बिल्कुल समुंदर के किनारे पे है। मैं आपको थोड़ी इसकी हिस्ट्री बताना चाहता हूं। अगर मैं चाहता हूं पहले हम इसका वचन नंबर 9 पढ़ लें, 8 और 9 एक बार फिर से पढ़ लें। टू द एंजल ऑफ द चर्च एट स्मरणा राइट, दीज आर द वर्ड्स ऑफ हिम हु इज द फर्स्ट एंड द लास्ट, हु डाइड एंड केम to life again. I know your affliction and your poverty. What is Jesus saying? Jesus is saying to this wonderful church, you know, this is the only church that did not receive any rebuke from the Lord. This church was purged through the furnace of affliction and martyrdom. And Jesus says, I know your poverty. And you know the last church that we are in right now, Laodicean church, Jesus says, you think you are rich, but you are poor, absolutely poor. This is the poverty that Jesus is appreciating. Jesus said, blessed are the poor in heart, for they shall inherit the kingdom. Hallelujah. The Laodicean church is a victim of pseudo-prosperity cult. Samajh rahe aap meri baat? Main aapko kya batana cha raha hu? Yahan pe 9 vachan mein, what is Jesus saying in verse number 9? I know your affliction and your poverty, yet you are rich. He is saying you are seemingly poor, but you are very rich. This church came under the brunt of Roman emperor. Severe persecution broke out here. If you read into the history, historical annals, severe persecution broke out in this church. And Jesus is talking about the synagogue of Satan here. उसके विषय में भी हम बात करेंगे। पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। असल में, as a matter of fact, this was one of the richest church. Because this city, Smyrna, was a metropolitan city, like a cosmopolitan city. People of different nations lived here. There was a seaport, harbor, and this was a center of commerce. This was a center of culture, art and learning. So this was a very thriving city, and according to history, there were 100,000 people that lived here 2,000 years back. Just imagine, 100,000 folks lived in the city. It was a very wealthy city, city of commerce, city of trade. People were very rich, and it sat on Malus River, River Malus. And if you study the Greek legends, you find Malus River was the father of Homer, great writer Homer. Homer का नाम सुना आपने? Homer का पिता था कौन? Malus River. उस समय जो दरिया होते थे, दरियाओं को देवी देवताओं की उपाधि दी जाती थी. जैसे हमारे देश में भी दरियाओं को जीवित माना जाता है और देवताओं की उपाधि दी जाती है. और इनके बीच में आके आपको मालूम कौन सी आत्माएं काम करती इनके द्वारा? वो फॉलन वॉचर, उत्पत्ति की पुस्तक 6 अध्याय वाले, जिनको नोहा के फ्लड में परमेश्वर ने मार दिया. 5 महीने तक पानी रहा. इट टुक देम 5 मंथ्स टू डाई. वो नफलीम, वो गिब्रीम इतने बड़े थे, 5 महीने में वो मरे पूरी तरह. वो उनके अंदर स्पिरिट नहीं थी, क्योंकि एंजल ने स्त्रियों के साथ कोहैबिट किया, रिलेशन बनाया, तो उनके अंदर सिर्फ सोल थी. जब वो मरे तो वो डीमन बन गए, बदरुए बने हैं. और वो अलग अलग तरह से दुनिया के अलग अलग कल्चर, अलग अलग संस्कृति, अलग अलग देशों की सभ्यता संस्कृति में अलग अलग पैंथियन बन के, ग्रीक गॉड, रोमन गॉड, इजिप्शियन गॉड, अकेडियन गॉड, सुमेरियन गॉड, रोमन गॉड, सब में वो ही स्टोरी है. अगर आप पढ़ेंगे, लिंक वही मिलेगा आपको. वो डीमंस लोगों को भरमाते हैं. और
जो जैसे मैंने बताया कि वहाँ पे एक सिप्लोस नाम का पहाड़ था और सारे का सारा पानी जो है एजियन सी में गिरता है। जो स्मरना की चर्च है इस कलीसिया के ऊपर सताव आया, भयंकर सताव आया और यीशु मसीह के लोगों को आग की भट्टी में डाला गया, मारा गया और इस कलीसिया ने दुख सहा, सताव सहा। और ये बहुत धनी कलीसिया थी लेकिन दरिद्र हो गई मसीह के लिए। लेकिन मसीह ने क्या कहा? मसीह ने कहा तू गरीब नहीं अमीर है। और आज की जो लौदीकिया की कलीसिया है इसे प्रभु कहता है तू अमीर होके भी गरीब है, क्योंकि तुझे सिखाया गया बड़ा अमीन बड़ी बरकत, गाड़ी लो बंगला लो बड़ी गाड़ी लो, वीज़े लगवाओ, ये करो, काम करवाओ, यीशु मसीह से बड़े बड़े काम करने आ गया। ये सिखाया यीशु मसीह का मार्ग नहीं सिखाया, सकरा मार्ग। यीशु मसीह जैसा चरित्र, यीशु मसीह जैसा स्वभाव, यीशु मसीह के राज्य का भेद है क्या? कैसे हम ज्योति हैं इस जगत में जलने के लिए, कैसे हम नमक हैं इस संसार को प्रिजर्व करने के लिए, कैसे हम पहाड़ पे बना शहर हैं जो संसार को ज्योति देता है, ये नहीं सिखाया गया। इस कलीसिया का जो पासवान था उसका नाम था पॉलीकार्प। उसका जन्म 69 एडी में हुआ और 155 एडी में उस व्यक्ति को दरख्त के साथ बांधा, किन्होंने? जिन्हें सिनेगॉग ऑफ सेटन कहा गया है। उसके ऊपर मैं अभी बाद में बात करूंगा। 10 अध्याय में सिनेगॉग ऑफ सेटन कहा गया उनको। आप मुझे नहीं, आप हिंदी में पढ़ के देखिएगा क्या लिखा है। इस बिशप का नाम था पॉलीकार्प और ये यूहन्ना का चेला था। यूहन्ना के द्वारा प्रभु में आया, डायरेक्ट यूहन्ना के द्वारा प्रभु यीशु मसीह की पवित्र शिक्षा इस व्यक्ति को मिली और यह प्रभु का बहुत ज़बरदस्त दास है। इसने बहुत सी पुस्तकें लिखी हैं। आप समय निकालिएगा, पढ़िएगा अर्ली चर्च फादर ने क्या क्या लिखा है, कौन कौन से चेले थे अर्ली चर्च फादर, उनकी राइटिंग पढ़िए। आप तो डिसीव हो रहे हैं उन झूठे नबियों के द्वारा और झूठे प्रेरितों के द्वारा जो आपको प्रभु के सच्चे मार्ग पर नहीं लेके जा रहे। बहुत विराट धरोहर है मसीहत की, उसे खोजिए भाई और बहनों। तो वचन में लिखा है इस बिशप को दरख्त के साथ बांध के लकड़ियां चिन के आग लगा दी थी और जिंदा मार दिया गया था। और आपको मालूम पॉलीकार्प का चेला आगे कौन था? आइरेनियस, एक बहुत जबरदस्त थियोलॉजियन, सेकंड सेंचुरी का बहुत फेमस थियोलॉजियन, वो इसका चेला था। आपको पॉलीकार्प ने क्या भविष्यवाणी की थी? पॉलीकार्प ने भविष्यवाणी की थी कि मसीह विरोधी जो होगा वो यहूदी होगा और वो दान के कबीले में से निकलेगा। हालेलुया। आपको मालूम, मैंने आपको बताया कि यहाँ पे निमिसिस नाम की गॉडेस थी जिसका बाद में रोमी इन्फ्लुएंस में आके नाम रख दिया गया रोमा, जिसे हम इनाना कह के भी जानते हैं। अलग अलग पैंथियोन में ये अलग अलग नाम हैं ये वही हैं। कौन? बदरुएं। जब नफलीमों को मार दिया गया, उन नफलीमों को, गिबरीमों को जल प्रलय में मारा यहोवा ने, उनके अंदर से जो सोल निकली हैं ये वो बदरुएं हैं। जो ये बदरुएं मल्टी डिमेंशनल हैं, हम एक डिमेंशन में रहते हैं, ये अलग अलग डिमेंशन में ट्रैवल करती हैं। इनके पास मेमोरी बैंक बहुत ज़्यादा है, पुरानी मेमोरी है नूहा के फ्लड से लेके अब तक, इसलिए ये लोगों को डिसीव करती हैं। अलग अलग तरह के भ्रम इन्होंने बनाए हैं, अलग अलग तरह की सभ्यताएं, संस्कृतियां इन्होंने क्रिएट की हैं लोगों को भरमाने के लिए। हालेलुया। आपको मालूम शैतान परमेश्वर के साथ चेकर खेलता है, छोटी गेम होती चेकर, लेकिन शैतान को ये नहीं मालूम कि यहोवा परमेश्वर तेरे साथ मल्टी डिमेंशनल चेस खेल रहा है। हालेलुया। परमेश्वर सॉवरेन है, सर्वशक्तिमान है। हालेलुया। वचन में लिखा है कुरिन्थियों की पत्री में, इस संसार के हाकिमों ने उसे पहचाना नहीं, द रूलर्स ऑफ दिस वर्ल्ड डिड नॉट नो हिम, अदरवाइज दे वुडंट हैव क्रूसीफाइड द प्रिंस ऑफ ग्लोरी। वो समझ नहीं पाए कि ये कौन है, वो सोच रहे थे इसको मार देंगे कहानी खत्म हो जाएगी। उनको ये नहीं मालूम था इसकी मौत ही समाधान है। यीशु मसीह जगत में चमत्कार मौजे करने तो किए, उसने अद्भुत काम किए, हालेलुया, लेकिन सिर्फ वो ये करने नहीं आया, वो असल में आया एक अलौकिक मौत मरने के लिए। उसकी मौत में कुंजी छिपी हुई है। आप पढ़िएगा इब्रानियों की पत्री 2:14, ये जो पढ़ रहे हैं हम कलाम, इसकी गहराई में जाइए, आपको इसके भेद मिलेंगे। 10 में प्रभु कहता है, 10 के अंदर, डू नॉट बी अफ्रेड ऑफ व्हाट यू आर अबाउट टू सफर। मैं आपको बताऊंगा सिनेगॉग ऑफ सेटन के विषय में प्रभु क्या कहता है। यहाँ पे प्रभु कहता है डू नॉट बी अफ्रेड ऑफ व्हाट यू आर अबाउट टू सफर, आई टेल यू द डेविल विल पुट सम ऑफ यू इनटू प्रिजन टू टेस्ट यू,
मैंने बताया कि इसी समय पॉलीकार को शहीद कर दिया गया और प्रभु ने कहा, शैतान तुम में से कुछ को कहाँ डालेगा? जेलों के अंदर डाल देगा ताकि तुम्हारे ईमान की उसे परमिशन दी जाएगी यहोवा की ओर से, सो दैट योर फेथ इज टेस्टेड. अनलेस योर फेथ इज टेस्टेड, योर फेथ नेवर बिकम्स अ ट्रेजर. योर फेथ विल नेवर प्रोड्यूस डिवाइन वर्चूज अनलेस योर फेथ इज टेम्पर्ड एंड गोज टू द फर्नेस ऑफ अफ्लिक्शन. Faith must be tested. Unless and until it is tested, you do not know whether you have a genuine faith that is like gold and refined silver. तो ईमान का परखा जाना अति आवश्यक है. प्रभु यहाँ पे जो सिनेगॉग ऑफ सेटन जिसे बताता है, यहाँ से कई लोगों ने झूठी थियोलॉजी शुरू कर दी, रिप्लेसमेंट थियोलॉजी. वो यहूदियों के विरोध में बोलते हैं. कई लोग ये सिखाते हैं कि इसराइल में जितने यहूदी हैं सारे झूठे हैं. और कुछ लोगों की ये थियोलॉजी है, हमारे देश में ऐसी कई चर्चें हैं बड़ी बड़ी, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता, जो ये सिखाते हैं. साउथ में भी ये टीचिंग है कि इसराइल ख़त्म हो गया, इसराइल की जगह चर्च ने ले ली है. मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये सबसे बड़ी झूठी शिक्षा है. इसराइल के साथ यहोवा परमेश्वर का कवनेंट इटर्नल है. हालेलुया. उत्पत्ति की पुस्तक 12:1-3 में एक इटर्नल कवनेंट है इसराइल के साथ. हमारे पुरखे इब्राहिम, इसहाक, याकूब के साथ बांधा गया है. प्रभु कभी उसे तोड़ेगा नहीं. वचन में लिखा है इसराइल के लिए एक सोता फूट निकलेगा, एक दिन में परमेश्वर उनके अपराध क्षमा कर देगा. उनकी आंखों पे पर्दा परमेश्वर की मर्जी से पड़ा हुआ है. प्रभु उनका पर्दा उठा देगा. या आपको मालूम, प्रेरित पौलुस 9 रोमियो की पत्री, 11 रोमियो की पत्री पढ़िएगा, उसके हृदय में पीड़ा इसराइल के लिए. वो कहता है मेरा नाम परमेश्वर की पुस्तक से काटा जाए, मेरा घराना इसराइल बचा लिया जाए. पढ़िए भाई और बहनों, इसराइल यहोवा की चुनी प्रजा है. हमने उसे रिप्लेस नहीं किया, बल्कि हम जंगली जैतून थे. यहोवा ने अपने अनुग्रह और कृपा से हमें उस असली जैतून के अंदर रोप दिया है. वी आर ग्राफ्टेड इन द ओरिजिनल ऑलिव ट्री. वी वर वाइल्ड ऑलिव शूट. We had no promise. If you read 11th chapter and 9th chapter of Romans, you find you never had a promise. You were not a people. You never had a covenant. You were alien. Ephesians says you were aliens to the commonwealth of Israel. You were strangers. You were cut off. There was a wall of partition that divided you. But God, who is rich in mercy, He broke and demolished that middle wall of partition. And through the blood on the cross, He has brought you together. So that he may create one new man, both Jews and Gentile. वचन बताता है, रोमी की पत्री प्रेरित पौलुस बताता है, उनको प्रोमिसेस मिले हैं, उनके पुरखे हैं, इब्राहिम, इसहाक, यकूब, एलिया, मूसा, यशाया, जर्मिया, डैनियल, ज़िकियल, ओबदाया, जोना, मीका, नहूम, हबक्कुक, ज़पनाया, ज़करिया, हग्गाय, ज़करिया, मलाकाय, ये सब उनके हैं. जॉन द बैप्टिस्ट, प्रेरित पौलुस, पतरस, ये सब उनके पुरखे हैं जो अब हमारे पुरखे हैं यीशु मसीह के लहू के द्वारा. हमने उन्हें रिप्लेस नहीं किया, हमें परमेश्वर ने करुणा से उनके बीच में एक कर दिया है. इसलिए आपका दायित्व है रोज इसराइल के लिए प्रार्थना करना और प्रेम करना और इसराइल के संग खड़े होना और हर एंटी सेमिटिक पावर जो है, जो इसराइल के विरोध में है, उनके खिलाफ खड़े होना. आपको मालूम प्रेरित प्रभु यीशु मसीह यहाँ बात क्या कर रहे हैं? यीशु मसीह यहाँ पे टलमुड की बात कर रहे हैं. यहूदी लोग को परमेश्वर ने एक व्यवस्था दी. यहूदी लोग यीशु मसीह के समय, प्रभु क्या कहते हैं कि अगर तुम मूसा को पढ़ते और मानते तो तुम मेरे पास आते. वो मूसा को नहीं पढ़ रहे थे, वो तलमुड को पढ़ रहे थे. तलमूद एक किताब जो यहूदियों ने बाबुल की गुलामी में जाके लिखी. उसके अंदर हर तरह की शैतानी शिक्षा है. कबाला नाम की एक शिक्षा है, कबालिस्टिक टीचिंग, जो एक सीक्रेट टीचिंग है शैतानी, वो सब उसके अंदर है. तो ये कबालिस्टिक लोग थे जिनको यीशु मसीह क्या कहता है? सिनेगॉग ऑफ सेटन, शैतानों की मंडली. कहाँ पे है? स्मरणा की चर्च के अंदर. लेकिन स्मरणा की चर्च प्योर है, शुद्ध है, पवित्र है. स्मरणा की चर्च को शुद्ध पवित्र किसने किया? झुर्रियाँ, दाग और धब्बे किसने हटाए हैं? बड़ा अमीन, बड़ी बरकत ने नहीं हटाए. बड़ी गाड़ी, बड़ा बंगला ले लो, वीजे लगवा लो, इस शिक्षा ने नहीं हटाए. दुखों और कष्टों की भट्टी में से होके गुजरी है ये कलीसिया. सच्ची शिक्षा की बुनियाद पे खड़ी है, प्रेरितों की. इसलिए झुर्रियां, दाग, धब्बे दूर हुए हैं और ये कलीसिया सिद्ध हुई है. ये बड़ी धनी कलीसिया थी. हिस्ट्री पढ़िएगा स्मरणा की. यीशु मसीह कहता, तुम गरीब हो गए,
क्यों? क्योंकि प्रसिक्यूशन रोमियो की ऐसी आई इनके ऊपर, जो व्यक्ति यीशु मसीह के नाम का पकड़ा जाता था उसे जेल में ठूस दिया जाता था। तो कुछ बीच में लोग थे जो सच्चे नहीं थे, जब वो पकड़े जाते थे रोमन सोल्जर्स के द्वारा, वो कहते थे हम तो यहूदी हैं, तो उन्हें छोड़ दिया जाता था। और आपको मालूम टॉर्चर करने के जो ढंग थे बहुत ही खतरनाक थे, यहाँ पे मौत के घाट उतार दिया जाता था बुरी तरह से। इसलिए यीशु मसीह शुरू में क्या कहता है, यीशु मसीह शुरू चिट्ठी कैसे करता है, ये पत्री कहता है द वर्ड किताब, जो अल्फा और ओमेगा है, हु इज द फर्स्ट एंड द लास्ट, जो पहला और आखिरी है, हु डाइड एंड केम बैक टू लाइफ अगेन, जो मरा और मर के तीसरे दिन जिसने मौत को कॉन्कर किया। आपको मालूम कनानी लोगों के पैंथियोन में मात एक देवता है, मात जिसे मौत कहते हैं, मात से मौत वर्ड निकला है। और थैनाटोस ग्रीक पैंथियोन में मात के विषय में अगर आप अध्ययन करेंगे, मात के विषय में बाइबल के अंदर जिक्र है मात शब्द का, हिब्रू भाषा में पुराने नियम में, मात वो मौत का दूत है जिसका मुंह इतना बड़ा है, वो अपने मुंह का ये जबड़ा नीचे रखता है पृथ्वी पे और उसका ये जबड़ा आकाश के तारों को छूता है, वो अपनी जीव निकालता है और पूरी दुनिया को अपने अंदर डाल लेता है, मौत निगल लेती है। मात जो है मौत का कैनानाइट पैंथियोन में देवता है। और तामा जो है वो देवता है समुन्द्र के अंदर रहने वाला, जो समुन्द्र में भयंकर तूफान लेके आता है। और लोतान जिसे हम लिवायथन कहते हैं बाइबल में, लिवायथन का जिक्र है अय्यूब की किताब में, यशायाह की किताब में, लेकिन आपने कभी अध्ययन नहीं किया होगा, किसी ने सिखाया नहीं होगा कि लिवायथन है कौन। ये शैतानी बदरुएं परसोनाफाइड हैं। आपको मालूम इसीलिए प्रेरित पौलुस लिखता है पहला कुरिन्थियों 15 अध्याय के 54 वचन में, मैं पढ़ के आपको बताता हूँ, फर्स्ट कुरिन्थियन पहला कुरिन्थियों की पत्री उसका 15 अध्याय और उसका 54 वचन में आपको पढ़ के सुनाता हूँ। प्रेरित पौलुस इसी चीज को मात को कोट कर रहा है यहाँ पे ग्रीक में। पौलुस क्या कहता है 55 वर्स में, फर्स्ट कुरिन्थियन 15 चैप्टर 15 पहला कुरिन्थियों का 15 अध्याय और उसके 54 वचन में यहाँ पे लिखा है, व्हेन द पेरिशेबल हैज बीन क्लोथ विद द इम्पेरिशेबल एंड मॉर्टल विद इमोर्टैलिटी, देन सेइंग दैट इज रिटन विल कम ट्रू, डेथ हैज बीन स्वॉलोड अप इन विक्ट्री। मौत विजय में निगल ली गई है। मात वो देवता है जो सबको निगलता है, ब्रह्मांड को निगल जाता है, लेकिन मात को किसने निगल लिया, यीशु मसीह ने, आपके और मेरे स्वामी ने निगल लिया। और क्या घोषणा की गई, वेयर ओ डेथ इज योर विक्ट्री, मौत तेरी विजय कहां है, वेयर ओ डेथ इज योर स्टिंग, ए मौत तेरा डंक कहां है, मौत का डंक है पाप। आपको मालूम वो कुंवारी की कोख में आया, पवित्र आत्मा के तेज के द्वारा जलाली शरीर मरियम की कोख में तैयार किया गया, उसके अंदर आदम का डीएनए नहीं था, आदम का आरएनए नहीं था, आदम के जीनोम नहीं थे। पहला प्रेरितों के काम 20 अध्याय के 28 वचन में लिखा, उसके अंदर जो ब्लड था यहोवा का ब्लड था, वो पारलौकिक यीशु है, उसे मौत नहीं मार सकी। एक ही व्यक्ति है जिसको मौत ने नहीं मारा, मालूम आपको सबको मौत ने मारा जितने इस पृथ्वी पे आए। यीशु मसीह क्रूस पे लटका था, अगर यीशु मसीह ये ना कहता कि ये पिता अपना आत्मा मैं तेरे हाथ में देता हूं, तो यीशु मसीह आज भी लटका रहता। यीशु मसीह को मौत आपको मालूम क्यों नहीं मार सकती, क्योंकि पाप की मजदूरी मौत है। यीशु मसीह ना तो पाप के डीएनए से जन्मा, ना कभी यीशु मसीह ने पाप किया। यीशु मसीह एक ऐसा व्यक्ति है जिसने अपनी मर्जी से अपनी मौत को चुना, कहाँ मरेगा ये चुना, कब मरेगा ये चुना, कैसी मौत मरेगा ये प्रभु ने चुना, शैतान ने नहीं चुना। हालेलुया। और यीशु मसीह को क्रूस पे पिता ने चढ़ाया है, बदरुओं की जरूरत नहीं मेरे महाप्रतापी यीशु मसीह को छूने की। जब यीशु मसीह क्रूस पे लटका, मौत भिखारी बन के खड़ी है, मौत यीशु मसीह को क्लेम नहीं कर सकती। आपको मालूम क्यों, मौत के पास लीगल दस्तावेज नहीं है, डॉक्यूमेंट नहीं है यीशु मसीह को लेने के, क्योंकि मौत उसे ले सकती है जिसने पाप किया हो और जिसके अंदर पाप का डीएनए हो। हालेलुया। तो मालूम यीशु मसीह थैनाटोस खड़ा था वहां पे, थैनाटोस हॉर्स के ऊपर, ये जिसे हम यमराज कहते हैं। अलग अलग पैंथियोन में अलग अलग नाम है भाई और बहनों उनके, हैं वही फॉलन एंजल हैं, वही डीमन है, उत्पत्ति की पुस्तक 6 अध्याय के,
वो खड़ा है लेकिन यीशु मसीह को क्लेम नहीं कर पा रहा। तो यीशु मसीह क्या कहते हैं? यीशु मसीह कहते हैं, पिता अपना आत्मा मैं तेरे हाथ में देता हूँ। यीशु मसीह का आत्मा शैतान छू नहीं पाया। यीशु मसीह ने अपना रूह पिता के हाथ में दिया। यीशु मसीह ने अपनी जान को पोर आउट कर दिया, अर्ग की तरह ऑफरिंग करके बहा दिया, और यीशु मसीह की देह को एक धनी व्यक्ति की कब्र में रख दिया, और अनंत आत्मा के द्वारा यीशु मसीह पाताल में गया, जहां थैनाटोस और हेडीज, प्रकाशित वाक्य 6 अध्याय में जो आखिरी घोड़ा है क्लोरोस ग्रीक में, जो बायोलॉजिकल वॉर का सिंबल है, उसका नाम दिया गया क्लोरोस। इज द ओनली हॉर्स दैट इज मेंशन्ड आउट ऑफ द 4 अपोकैलिप्टिक हॉर्सेस, एंड द वन हु इज राइडिंग क्लोरोस इज थैनाटोस डेथ, एंड द वन फॉलोइंग हिम इज हेडीज। ये दोनों ग्रीक गॉड हैं। यीशु मसीह ने इन ये सारे पैंथियन को कुचल दिया। भाई और बहनों, यहां पे लिखा है मौत को स्वालो कर लिया है। हालेलुया, जो मात देवता था मौत का, जो सबको स्वालो कर लेता था, उसको यीशु मसीह ने स्वालो कर लिया। मौत ने नहीं मारा यीशु मसीह को, यीशु मसीह स्वयं की इच्छा से मरा है। हालेलुया, यीशु मसीह ने कहा कोई मेरा प्राण मुझसे लेता नहीं, मैं अपनी इच्छा से अपना प्राण देता हूँ, और जैसे मैं देता हूँ वैसे मुझे लेने का अधिकार है। कईयों ने इच्छा मृत्यु ली जरूर होगी, लेकिन कोई पाताल में से लौट के नहीं आया आज तक। एक है जो पाताल को जीत के आया, इसलिए वो लिखता है स्मरना की कलीसिया के लिए, सबसे पहला शब्द ये लिखता है, जो मैं जो मरा था देखो मैं जीवित हूँ, क्योंकि कलीसिया स्मरना की अति प्रिय कलीसिया है, जो दुखों में से मार्टरडम मृत्यु की कलीसिया। स्मरना का मतलब होता है बाम, एम्बाम, जो मरने के बाद लगाई जाती है। हालेलुया, ये वो कलीसिया भाई और बहनों, जलाली कलीसिया। और प्रेरित पलूस जब बोलता है डेथ इज स्वालोड अप इन विक्ट्री, पलूस जशाया 25 अध्याय के 8 वचन को यहाँ पे लेता। आपको मालूम पवित्र आत्मा ने इन संतों को ये लीड किया। पॉल को पता था इन पैंथियन का, इन डीमंस का, इन गॉड्स एंड गॉडेसेस का, सबका पता था। आपको मालूम अगर आप पढ़ेंगे इन सब का जिक्र है बाइबल के अंदर, इनका जिक्र है। ये वापस लौट रहे हैं अब, ये नू का समय है और ये लूत का समय है। नू और लूत के समय का मतलब क्या? वो डीमंस जो नू के समय थे और लूत के समय, जो होमोसेक्सुअलिटी, लिस्बियनिज्म और परवर्जन थी, और जो डीएनए को एंजल्स के साथ सेक्स करने की टेंडेंसी थी, वो वापस आ रही है अब। वो सब सैटेनिक फोर्सेस आ रही हैं पृथ्वी के ऊपर। ऑलरेडी समय शुरू हो चुका है भाई और बहनों। जो वैक्सीनेशन अब आने वाली है ना, वो बायोलॉजिकल चिप होगी जो आपके जीनोम को चेंज करेगी। 5G टेक्नोलॉजी रेडिएशन कर रही है। 5G टेक्नोलॉजी की रेडिएशन से कोरोना वाले लोग मर रहे हैं। जहां जहां 5G है वहां वहां डेथ बहुत रैपिड हो रही लोगों की। 5G टेक्नोलॉजी इस वायरस के साथ इंटरसेप्ट करके लोगों को मार रही है। शैतानी लोग दुनिया को हाईजैक कर रहे हैं। कलीसिया को उन्होंने घर बिठा दिया है। क्यों? क्योंकि कलीसिया जब प्रार्थना करती है, भजन गाती है, शैतानी ताकतें रुकती हैं। इसलिए आप घरों में प्रार्थना करें। जो रेडिएशन है, शैतानी रेडिएशन जो बीमारियां लाती, कैंसर लाती, हर तरह की बीमारियां, उसका काट है प्रार्थना। जब आप प्रार्थना करोगे, वचन बोलोगे, प्रभु के लिए गाओगे, आप फ्रीक्वेंसी रिलीज करते हो। रेडिएशन एक फ्रीक्वेंसी है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्रीक्वेंसीज हैं ये। इनको काटने के लिए अन्य भाषा में प्रार्थक होबा रासा खाता राजेने से रे बेजे ले से निजारा जगा जला, फ्रीक्वेंसी रिलीज करो, वचन बोलो, प्रार्थना करो, हालेलुया, प्रभु के भजन गाओ। चेले इस वॉरफेयर को समझते थे। आपको मालूम ये टाइटन्स कौन है ग्रीक मिथोलॉजी में? ये रियल हैं, ये वॉचर हैं फॉलन गॉड्स एंड गॉडेसेस। आपको मालूम निमेसिस जो है, मैंने आपको स्टोरी बताई, निमेसिस जो है, जो गॉडेस है, कहाँ की? स्मरना की, जो बहुत ज़्यादा सताव लेके आई स्मरना की कलीसिया के ऊपर। वो जो निमेसिस है, उसने शादी की थी जूस के साथ, और जूस एक बनाया जिसमें से अलेक्जेंडर ने, आपने अलेक्जेंडर से इंडिया में, उन्होंने भी ये चीज़ बताई है। और जो जो और जो दूसरा जिसके साथ उसका संबंध हुआ, उसका नाम है टार्टरस। टार्टरस आपको मालूम कौन है? बाइबल के अंदर हेडीज, शियोल और टार्टरस 3 शब्द हैं नए नियम में।
शियोल हिब्रू वर्ड है, टार्टरस और हेडीज ग्रीक वर्ड है। ये तीन जगहें हैं पताल के अंदर। टार्टरस वो जगह है जहां पे उन फरिश्तों को जिन्होंने स्त्रियों के संग सहवास किया, पत्रस लिखता अपनी पत्री के अंदर और यहूदा ने लिखा है, उनको बांध के वहां फेंका गया है। वो निकलेंगे, वापस लौटेंगे। यौन बांध के नीचे फेंका हुआ है, वो बीस्ट है अपोलियन। ढक्कन खुलेगा, वो बाहर आएगा बीस्ट। मसीह विरोधी, एंटी क्राइस्ट और वो बीस्ट और फॉल्स प्रॉफिट, ये तीनों ट्रिनिटी हैं प्रकाशित वाक्य में। मैं आपको धीरे धीरे ये बताऊंगा। और आपको मालूम, ये जो टार्टरस है, इसने गिया या जिया, जिसे धरती माता बोलते हैं ग्रीक मिथोलॉजी में, धरती माता है जिया। टार्टरस और जिया के संबंध से टाइफून समुद्रों के ऊपर तूफान लाने वाला देवता है। आपको मालूम, यीशु मसीह ने उसका नाम निमोस करके ग्रीक में आया। यीशु मसीह जब नाव के निचले हिस्से में जाके सो रहा था और तूफान आया और चेले घबरा गए कि हम मर जाएंगे, यीशु मसीह उठा नीचे से, नाव के उछले ऊपर के हिस्से में गया और उसने तूफान को देखा। आपको मालूम उसने किसको डांटा? इसको डांटा जो टाइफून देवता। और आपको मालूम यीशु मसीह ने क्या कहा? जैसे आपके घर में बड़ा खतरनाक कुत्ता हो, बहुत खतरनाक पिटबुल हो या बुलडॉग हो, और आपके घर में कोई आपका मेहमान आए और वो कुत्ता उस पर भौंकने लगे और मेहमान डर जाए, लेकिन आप अपने कुत्ते को धीरे से बोलेंगे हश टॉमी और वो चुप हो जाए। यीशु मसीह ने तूफान को ऐसे डांटा, टाइफून को, निनिस को, जैसे कोई कुत्तों को डांटता है। यीशु मसीह का साम्राज्य है इन पैंथियों के ऊपर। हालेलुया। यीशु मसीह ने कहता है, मैं तेरी ट्रिबुलेशन जानता हूँ, ये 10 दिन की है, 10 डेज। आपको मालूम, इसके विषय में ये भेद कोई ज़्यादा नहीं जानता, लेकिन सिर्फ एक रेफरेंस है बाइबल में। 10 डेज के लिए डैनियल ने, जब वो बाबलोन में चले गए, तो वहाँ के राजा ने चाहा कि उन खूबसूरत जवानों को बढ़िया राजसी खाना खिलाया जाए। जो राजा लोग खाना खाते थे राजसी खाना, वो देवताओं को उसका भोग लगाया जाता था। डैनियल, शद्रक, मीशक, अबेदनेगो ने कहा, हम ये खाना नहीं खाएंगे, क्योंकि वो उनके देवताओं को चढ़ाया जाता था पहले। आज चर्च कितनी कंप्रोमाइज कर रही है। कई लोग बोल रहे हैं मोमबत्ती जलाने में क्या हर्ज है। कितने कंप्रोमाइज से भरी कलीसिया है, कमजोर है, वीक है, क्योंकि वचन को जानती नहीं है। बाइबल में लिखा है उन्होंने खाना खाने से इनकार किया। उन्होंने कहा कि हमें सिर्फ सब्जी और साग पात दीजिए 10 डेज के लिए। वो 10 डेज की प्रेपरेशन थी उनकी। उसके बाद शद्रक, मीशक, अबेदनेगो को आग की भट्टी में डाला गया। वो प्रभु ने उन्हें पहले प्रिपेयर किया 10 डेज, वो शैतानी खाना नहीं खाने दिया। फिर आग की भट्टी में आके कौन खड़ा हो गया? स्वयं राजाओं का राजा और प्रभुओं का प्रभु यीशु मसीह। उनको जंजीरों से बांधा था, जैसे अंदर गए जंजीरें खुल गई और वो वॉक कर रहे थे आग के अंदर। और जिन्होंने उनको डाला था जल्लादों में, भस्म हो गए, उनकी हड्डियां भी भस्म हो गई। स्मरणा का मतलब है अफ्लिक्शन, आग की भट्टी। लेकिन यीशु मसीह कहता, तू पवित्र रह तो मैं तुझे बचाऊंगा। भाई और बहनों, ये आग की भट्टी शुरू हो रही संसार में। पवित्र जीवन गुजारिए, पाप नहीं चलेगा। हरामकारी, लुच्चपुना, जनाकारी, गंदे काम, फोन पे गंदी तस्वीरें, गंदी फोटो देखना अब नहीं चलेगा। झूठ, मक्कारी, ठगी, चोरी, गाली गलोच नहीं चलेगा। छोड़ दीजिए अंधकार के काम, आइए प्रभु के सामने, मुखौटे उतार दीजिए सब, एक नेक जीवन जिए। दिखावे की सेवकाई मत कीजिए, पैसे इकट्ठे करने वाली, सच्ची सेवकाई कीजिए। मत दीजिए धोखा किसी को। आपको प्रभु ने यह समय दिया है, आग की भट्टी में से वो आपको बचा लेगा अगर आप पवित्र रहेंगे। हालेलुया। शाम को 6 बजे एग्जैक्ट हम इकट्ठा होंगे और कुछ और देशों के लिए शाम को 6 बजे प्रार्थना करेंगे। और मैं आपको निकलोइयों की तलीम सिखाऊंगा कि निकलोइयों की भ्रष्ट शिक्षा क्या है। इसलिए प्रभु यीशु मसीह कहता है, क्या कहता है प्रभु यीशु मसीह? यीशु मसीह कहता है, मैंने जय पा ली है, मैंने मृत्यु को हरा दिया है। और अंत में यीशु मसीह क्या कहता है? यीशु मसीह कहता है, जिसके कान हो वो सुन ले। मैं वो वचन पढ़ के समाप्त करूंगा। प्रकाशित वाक्य उसके 2 अध्याय में दोबारा जाइए, बुक ऑफ रेवलेशन चैप्टर नंबर 2, प्रकाशित वाक्य 2 अध्याय निकाले। और उसका मैं चाहता हूँ हम पढ़ दें। प्रभु कहता 10 वचन से, डू नॉट बी अफ्रेड ऑफ व्हाट यू आर अबाउट टू सफर। डर मत
तो जो दुख भोगने जा रहा है उससे मत डर। आई टेल यू द डेवल विल पुट सम ऑफ यू इन प्रिजन टू टेस्ट यू एंड यू विल सफर परसिक्यूशन फॉर 10 डेज, 10 दिन। जैसे शैद्रक मेशक को वेद निगो ने अपने आप को पवित्र रखा, आग की भट्टी में से बच गए। और क्या कहता है प्रभु, बी फेथफुल इवन टू द पॉइंट ऑफ डेथ एंड आई विल गिव यू द विक्टर्स क्राउन। आपको मालूम है, एक खूबसूरत बात आपको बताऊं, ये पूरे रीजन को, स्मरना के रीजन को लिडिया बोला जाता था, और लिडिया जो पूरा रीजन है उसका क्राउन था स्मरना। स्मरना इफ यू लुक ज्योग्राफिकली लुक लाइक अ क्राउन इन द एंटायर ज्योग्राफिकल टेरिटोरी, एंड दिस होल टेरिटोरी वॉज कॉल्ड लिडिया एंड स्मरना वॉज द क्राउन। जीजस प्लेज ऑन वर्ड्स, देर आर पन्स, देर इज सार्केज्म, यू नो देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ लैंग्वेजेस दैट जीजस स्पीक्स। यीशु मसीह कई बातों का भेद बताता है, कटाक्ष भी करता है। यीशु मसीह कहता है ये क्राउन है तेरा सिटी, लेकिन मैं तुझे असली क्राउन दूंगा, विक्टर का जयवंत होने वाला ताज दूंगा। फिर क्या कहता है 11 वचन में, हु एवर हैज ईयर लेट हिम हियर। कान है सुन लीजिए, नहीं तो ये होगा कि कान होते वो सुनते नहीं, आंख होते वो देखते नहीं। उसको रिवर्स कर रहा है जीसस यहां पे प्रकाशित वाक्य में बार बार कह के, जिसके कान हो सुन ले। आत्मा क्या कह रहा है, बंदा नहीं बोल रहा, ये बंदा नहीं बोल रहा, बीज बीजो बड़ी बरकत ले लो, ये शिक्षा नहीं चलेगी। अब रहेगी, एक्सलरेट हो रहा है सब कुछ, दुनिया चेंज हो रही है। पवित्र धर्मी सच्चा जीवन जीने वाले लोग स्वर्ग के राज्य में जाएंगे, सच्ची तलीम शिक्षा देने वाले सेवक चमकेंगे तारों की मानिंद, झूठे लोगों को ठगने वाले दे विल बाइट द डस्ट। प्रभु क्या कहता है, जिसके कानों सुन ले, आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है, द वन हु इज विक्टोरियस विल नॉट बी हर्ट एट ऑल बाय सेकेंड डेथ। यीशु मसीह कहता है जो जय पाएगा उसको दूसरी मौत छू नहीं पाएगी। सारी कहानी थैनेटोस की, ये जो गॉड्स गॉडसेस मैंने बताए आपको, उनके संग वॉरफेयर की है। हमारे इर्द गिर्द भी वॉरफेयर है शैतानी आत्माओं से। आइए आत्मा के हथियार डालें, हलीम हो, हलीम बने। लोग हलीम नहीं है, एरोगेंट है लोग। हलीम बने, पवित्र जीवन की लालसा करें और प्रभु के लिए जिए। हालेलुया। आज शाम को हम 6 बजे फिर मिलेंगे, और निकलइयों की तलीम के ऊपर, जो पर्गमम की कलीसिया में और एफसस की कलीसिया में जिसका जिक्र किया गया, उसके ऊपर हम आगे सीखेंगे। आंखें बंद कीजिए। फादर ब्लेस योर पीपल, वंस अगेन वी ब्रिंग थाईलैंड, टर्की, ईरान, इंडोनेशिया बिफोर यू। मे योर स्पिरिट मूव इन पावर। Father, bless these people. Stretch forth your mighty hand upon them. Bless them, Father, in their homes. Protect them against every attack of the enemy. Provide their needs, Father. Heal their bodies. I pray for their family members who haven't come at the foot of the cross. May they get to know you. Wo tere charno mein aaye, inke parivar ke jan. Aur Prabhu, Yeshu Masih, tera rajya hai. Ye Prabhu ji, ab srishti dhoi ja rahi hai, shuddh ki ja rahi hai. Iske baad teri kalisya dhul jaye, shuddh ki jaye. हालेलुया, हम तुझे जलाल देते हैं यीशु मसीह के जलाली नाम में, आमीन। प्रकाशित वाक्य की जर्नी बड़ी एक्साइटिंग है भाई और बहनों, 6 बजे फिर मिलेंगे, और लोगों को बताइए, कम 6 sharp। जीसस लव्स यू, गॉड ब्लेस यू। हालेलुया, आमीन।